हेलो स्टूडेंट्स, आई वेलकम ऑल ऑफ यू इन केनिस एजुकेयर। टुडे वी आर लर्निंग अबाउट द सिमेट्री। दिस चैप्टर इज फ्रॉम योर सिक्स मैथमेटिक्स एनसीईआरटी। तो स्टूडेंट्स, आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस न्यू लेक्चर को। तो स्टूडेंट देखिए, फिगर्स विथ अ टू लाइंस ऑफ सिमेट्री, यहाँ पर टू लाइंस ऑफ सिमेट्री के कुछ फिगर्स होते हैं, क्या वो हमें देखना है। कुछ एक्टिविटी है, देखिए एक काइट यहाँ पर है। वन ऑफ द टू सेट स्क्वेयर्स इन योर इंस्ट्रूमेंट बॉक्स हैज एंगल्स ऑफ मेजर 30 डिग्री, 60 डिग्री एंड 90 डिग्री। टेक टू सच आइडेंटिकल सेट स्क्वेयर, place them side by side to form a kite like the one shown here. How many lines of symmetry does the shape have? देखिए कितने lines of symmetry हमें यहाँ पर बताना है। So do you think that some shapes may have more than one line of symmetry? यहाँ पर एक जो shape है इसे more than one line of symmetry है या नहीं हमें यहाँ पर बताना है, okay? So student देखिए, a rectangle यहाँ पर है। Take a rectangular sheet like a postcard. Fold it once lengthwise so that one half fits exactly over other half. So is this fold a line of symmetry? क्या देखिए यहाँ पर line of symmetry बन रही है? Yes, बन रही है। Again, देखिए यहाँ पर open it up. Now again fold on its width. Okay, हम क्या करेंगे? Width पे यहाँ पर fold करेंगे. In the same way, is this second fold also a line of symmetry? क्या ये again line of symmetry है? Yes, ये again line of symmetry यहाँ पर बन जाएगी. So do you find that these two lines are the lines of symmetry? क्या ये lines of symmetry है? Yes, both are the lines of symmetry. A cut out from double fold. देखिए यहाँ पर cut out है from the double fold. Take a rectangular piece of paper, fold it once and then once more. Draw some designs as shown. Cut the shape drawn and unfold the shape. Before unfolding, try to guess the shape you are likely to get. So now how many lines of symmetry does the shape have which has been cut out? Create more such designs. Okay, यहाँ पर कुछ और डिजाइन से यहाँ पर आप बना सकते हो। So try this, देखिए form as many shapes as you can by combining two or more set squares. Draw them on square paper and note their lines of symmetry. देखिए after that students, figures with a multiple lines of symmetry, अब तक हमने दो देखा, वन देखा, ओके, वन एंड टू लाइन्स ऑफ सिमेट्री देखा। अभी मोर देन वन लाइन ऑफ सिमेट्री भी होती है, जैसे कि यहाँ पर एक स्क्वायर है। देखिए स्क्वायर्स को यहाँ पर वन एक लाइन ऑफ सिमेट्री हो गई, अगेन यहाँ पर एक लाइन ऑफ सिमेट्री हो गई, अगेन अनदर वन, ये है और एक, ओके, मतलब देर आर मेनी ऑफ द लाइन ऑफ सिमेट्री, मतलब टू से ज़्यादा। सो टेक अ स्क्वायर पीस ऑफ पेपर, फोल्ड इट टू इंटू हाफ वर्टिकली, फोल्ड इट अगेन हाफ हॉरिजेंटली, नाउ ओपन आउट and folds again, fold the square into half, but this time along the diagonal as shown in the figure. जैसे diagonal यहाँ पर fold किया, again open it and fold it into half, but this time along the other diagonal as shown in the figure. Open out the fold, आपको क्या करना है, ये fold open करना है. So how many lines of symmetry does the shape have? देखिए कितने lines of symmetry है, 1, 2, 3 and 4. यहाँ पर how many lines of symmetry? 4th line of symmetry यहाँ पर है. So we can also learn to construct figures with two lines of symmetry starting from a small part as did in exercise number जो हमने already previously किया था, जो question number 4 में, okay? So for figures with one line of symmetry से, okay? तो आपको क्या करना है, उसे try करना है. So we also learn to construct figures with the two lines of symmetry जो हमने 13.1 में देखे थे, okay? So let us have a figures as shown alongside, okay? देखिए यहाँ पर एक figure दिख रही है, यहाँ पर एक figure दिख रही है, यहाँ पर एक figure दिख रही है. So we want to complete it so that we can get a figure with two lines of symmetry. So let us two lines of symmetry L and M. यहाँ पर L है और यहाँ पर M है. तो यहाँ पर मैंने diagram को draw किया है इस तरीके से. So we draw the part as shown to get a figure having line L as a line of symmetry. देखिए यहाँ पर L दिख रहा है, yes, line of symmetry हमें दिख रहा है. So students, to complete the figure we need it to be symmetrical about line M also. Draw the remaining part of figure as shown. Okay, हमें क्या करना है, ऐसे remaining part ऐसे draw करना है. So the figure has two lines of symmetry, देखिए M भी है और L भी है. So try making similar pieces and adding to them so that the figure has two lines of symmetry. देखिए आप यहाँ पर ऐसे straight line कर, मैंने यहाँ पर draw कर दी एंड यहाँ पर एक ड्रॉ कर दी, तो ये भी यहाँ पर लाइन ऑफ सिमेट्री यहाँ पर बन जाएगी इस फिगर की भी, टू लाइंस ऑफ सिमेट्री, करेक्ट? आई बस समझ में. सो सम शेप्स हैव ओनली वन लाइन ऑफ सिमेट्री, सम हैव टू लाइंस ऑफ सिमेट्री एंड सम हैव थ्री और मोर देन दैट, ओके? सो कैन यू थिंक ऑफ अ फिगर दैट हैज अ सिक्स लाइन ऑफ सिमेट्री? ऐसी कौन सी फिगर है जिसको सिक्स लाइन ऑफ सिमेट्री है? अगर आपको याद आ रही तो आपको क्या करना है, उसको ड्रॉ करना है आपके नोटबुक में, ओके?
समझ में आ रहा होगा। देखिए आपको मैं क्लू भी दे रहा हूँ आपको यहाँ पर, सो ट्राई करिए। देखिए ये जो शेप है क्या, इसके कितने लाइन ऑफ सिमेट्री है, आप जरा सा ट्राई करिए। ओके देन ये यहाँ पर फिगर ड्रॉ करो, इसके कितने हैं आप आइडेंटिफाई करिए, आपका आंसर यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, सो सिमेट्री सिमेट्री एवरीवेयर, मेनी रोड साइंस यू सी एवरी डे हैव लाइन्स ऑफ सिमेट्री, सो हियर आर फ्यू। देखिए यहाँ पर एक दिख रहा है, यहाँ पर सब कुछ दिख रहे हैं। ओके सो आइडेंटिफाई फ्यू मोर सिमेट्रिक रोड साइंस एंड ड्रॉ देम, डू नॉट फॉरगेट टू मार्क लाइन ऑफ सिमेट्री। देखिए यहाँ पर लाइन ऑफ सिमेट्री यहाँ पर आ जाएगी, अगेन लाइन ऑफ सिमेट्री यहाँ पर मिल रही है, अगेन लाइन ऑफ सिमेट्री यहाँ पर मिल रही है, अगेन लाइन ऑफ सिमेट्री यहाँ पर मिल रही है। ओके सो 1 2 3 4 लाइन ऑफ सिमेट्री मुझे मिल रही है। ओके देन आफ्टर दैट देखिए अगेन यहाँ पर एक मिल रही है 5, देन अगेन यहाँ पर 5, देन कितने हो गए 1 2 3 4 5 एंड 6। देखिए आपको लास्ट वाले का आंसर भी मिल गया यहाँ पर। ओके इसका लाइन ऑफ सिमेट्री देखिए यहाँ पर समथिंग आ जाएगा, आई बात समझ में, करेक्ट। सो द नेचर हैज द प्लेंटी ऑफ द थिंग्स हैविंग द सिमेट्री इन देयर शेप्स, लुक एट दिस। ओके यहाँ पर इसे देखिए, यहाँ पर जो पोर्शन है वही सिमेट्रिकल है। यहाँ पर देखिए आफ्टर दैट ये जो पोर्शन है ये भी यहाँ पर सिमेट्रिकल हमें दिख रहा है, देखिए ये भी यहाँ पर सिमेट्रिकल है, करेक्ट। सो द डिजाइंस आर सम प्लेइंग कार्ड्स हैव लाइन ऑफ सिमेट्री, आइडेंटिफाई देम फॉर द फॉलोइंग कार्ड्स। देखिए यहाँ पर कार्ड्स हमें दिख रहे हैं, करेक्ट। सो स्टूडेंट्स हियर इज अ पेयर ऑफ सीजर्स, यहाँ पर पेयर ऑफ सीजर्स हमें दिख रही है, सो हाउ मेनी लाइन्स ऑफ सिमेट्री डज इट हैव। देखिए इसे कितने लाइन ऑफ सिमेट्री हमें यहाँ पर बताना है। देखिए यहाँ पर एक लाइन ऑफ सिमेट्री मुझे मिल गई, ये मुझे एक ही यहाँ पर सिंगल लाइन ऑफ सिमेट्री मिल गई है। ओके तो इसके लिए देखिए यहाँ पर कितने लाइन ऑफ सिमेट्री मिल रही है, सो 1 एंड 2 लाइन ऑफ सिमेट्री मुझे मिल गई। देन अगेन दिस फॉर, देखिए यहाँ पर एक 2 लाइन ऑफ सिमेट्री यहाँ पर मिल जाएगी, अगर मैं यहाँ पर ऐसे ड्रॉ करता तो ये लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं होगी। ओके ये पोर्शन यहाँ पर सिमेट्रिकल नहीं होगा, आई थिंक आपको ये अभी समझ में आ चुका होगा। सो ऑब्जर्व दिस ब्यूटिफुल फिगर, इट इज अ सिमेट्रिकल पैटर्न नोन एज अ कोच। ओके सो स्नोफ्लैक, इफ यू हैव एक्सेस टू कंप्यूटर देन ब्राउज थ्रू द टॉपिक, देखिए फ्रैक्टल्स आपको यहाँ पर डालना है एंड फाइंड मोर सच ब्यूटीज। ओके सो फाइंड द लाइन ऑफ सिमेट्री इन दिस फिगर। ओके लाइन ऑफ सिमेट्री आप फाइंड आउट कर सकते हैं क्या, देखिए यहाँ पर एक लाइन ऑफ सिमेट्री मुझे मिल जाएगी, अगेन यहाँ पर एक लाइन ऑफ सिमेट्री मिल जाएगी, यहाँ पर एक लाइन ऑफ सिमेट्री मिल जाएगी। ओके सो देर आर मेनी ऑफ द लाइन ऑफ सिमेट्री यहाँ पर भी आ जाएगी, तो आपको ऐसे डिफरेंट डिफरेंट शेप्स भी आपको आइडेंटिफाई करना है। एंड इसी के साथ ही आज का जो लेक्चर नंबर 2 है हम एंड करते हैं, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।